अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर आसिम अली शाह है। मेरे आज की इस वीडियो का मौजू उल्टी, मतली, कैब वगैरह है। अगर आपको बुखार, पेट ख़राब या हैज़े की वजह से उल्टी, मतली या कै आ रही है तो उसके लिए एपिकॉक 3x या 30 की एक डोज़ ज़बान पर डालने से उसी वक्त आराम आ जाता है। एपिकॉक 30 या 3x की एक डोज़ का मतलब ये है कि आप 2 कतरे ज़बान पर डाल दें तो उसी वक्त आपकी कंडीशन जो है वो बेहतर होना शुरू हो जाएगी। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।